इस लड़की की माँ का एक्सीडेंट हो जाता है और ये लड़का अपनी माँ से मिलने अस्पताल जा ही रहा था, लेकिन वो लड़का कहता है कि मुझे अस्पताल छोड़ दो। फिर भी वो लड़का अपनी गाड़ी पर नहीं बैठाता है। बेचारे उस गरीब लड़के को बहुत ज्यादा बुरा लग जाता है। तभी वो लड़का अपनी माँ से मिलने के लिए कुछ ऐसा चीज बनाने वाला है जिसे देखने के बाद आपके होश उड़ जाएंगे। वो लड़का कुछ लकड़ी के टुकड़ा लेता है और अपने हाथों से कलाकारी करना शुरू कर देता है। आगे उस लड़के ने क्या बनाया होगा जानने से पहले ए माता रानी, जो इस वीडियो को लाइक करे और चैनल को सब्सक्राइब करे उसके परिवार में खुशियाँ भर देना। बेचारे उस लड़के ने इतना मेहनत करके इतने सारी लकड़ियाँ को जोड़कर एक लकड़ी की बहुत ही अच्छी गाड़ी बना दी है। दोस्तों गाड़ी चाहिए